नमस्कार सभी को, मेरा नाम एमपी सिंह। मैं रिटायर्ड सीनियर फार्मेसी ऑफिसर और न्यूट्रिशन वेंडर एडवाइज़र हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है वर्ल्ड बेस्ट मेडिसिन्स। मैं उन मेडिसिन्स की बात नहीं करूँगा, मैं टेबलेट्स की, सिरप की या कोई पाउडर की या इंजेक्शन की। नेचर की बेस्ट मेडिसिन कौन कौन सी है, उनमें से है एक्सरसाइज इज ए गुड मेडिसिन, फास्टिंग इज ऑल्सो गुड मेडिसिन, नेचर also good medicine, laughter also good medicine, fruit and vegetables good medicine, sound sleep, sunlight, सूर्य देवता, ग्रेटिट्यूड एंड लव, शुक्रिया अदा करो सभी का, ये भी गुड मेडिसिन है। फ्रेंड्स, दोस्त, मेडिटेशन, बीइंग फियरलेस, निडर रहना भी एक अच्छी मेडिसिन है। पॉजिटिव एटीट्यूड बेस्ट मेडिसिन, अनकंडीशनल लव टुवर्ड्स ऑल लिविंग बीइंग्स, बिना शर्त के प्यार करो सभी। लिसनिंग, सुनो, ये भी गुड मेडिसिन है। स्पीकिंग अप एंड शेयरिंग, किसी शेयर करना, ये भी गुड मेडिसिन। एक्सेप्टिंग, जिम्मेवारी लेना। स्टे इन प्रेजेंट मोमेंट्स, ये हम बच्चों से सीखते हैं। डिटॉक्सिफिकेशन ऑल्सो गुड मेडिसिन। क्विट जंक फूड, ये भी आदत डालनी है, अच्छी मेडिसिन है। सेल्फ पॉजिटिव टॉक गुड मेडिसिन। अगर आपको लगता है कि कोई और भी मेडिसिन का रोल अदा करती है तो मेरे इस वीडियो में कमेंट्स जरूर बताना, हमें बड़ा अच्छा लगेगा। हम इंतज़ार करेंगे आपके उस कमेंट्स को। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू।